अगर आप हो एक टिकटॉकर क्रिएटर तो आप काफी बड़े बड़े क्रिएटर को देखते होंगे टिकटॉक वाले, जो भी मतलब कि आंख में मतलब ऐसा लाइट यूज करते हैं जैसे आंख में बन जाता है सर्कल। तो आप लोग सोचते हैं भाई अपना उतना तो बजट नहीं है कि भाई हम लोग ऐसा रिंग लाइट खरीद ले, लेकिन भाई आप ये जरूर रिंग लाइट खरीद सकते हैं ओनली फॉर 150 रुपीज ऑन Amazon। आपको मिल जाएगा, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो जाके आप परचेस कर लेना। और क्या खास बात है, कैसा है, अनबॉक्स करके बताऊंगा और इसमें फैक्ट बताऊंगा कि आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। बिकॉज इसमें क्या है भाई, ऑब्वियसली रिंग लाइट बहुत महंगा था, ये 150 के अंदर दे रहा है तो कुछ तो जरूर बुरा ही होगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अंकित और आप देख रहे हो अंकित गुरुजी चैनल को। अगर अभी तक हमारे अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना और सब्सक्राइब प्लीज कर देना जैसे भी हो सके। और कोई भी अगर डाउट होगा तो कमेंट करना मुझको। देख सकते हो ये नॉर्मली आपको बॉक्स मिलेगा। पहले बॉक्स का यहाँ बता दूं, यहाँ पे आपको रिंग लाइट का दे रहा है, यहाँ पे फोन का फोटो, यहाँ पे लिखा हुआ है सेल्फी रिंग लाइट RK12। और पीछे की तरफ आपको देख सकते हैं कि काफी सारे कलर, आपको 4 कलर मिल जाता है, उसमें से मैंने ब्लैक लिया। यहाँ पे आपको बारकोड मिल जाएगा, अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको मेड इन चाइना लिखा रहेगा। ऑब्वियसली इतने सस्ते में आपको मेड इन चाइना ही बना के देगा, बिकॉज चाइना चाहे तो 1000 का 10 पीस भी बना सकता है और 1000 का 100 पीस भी बना सकता है। तो देख सकते हो नॉर्मली बॉक्स को ओपन करोगे तो आपको ऐसे मिलेगा, बॉक्स ऐसे एम्प्टी हो जाता है, कुछ भी नहीं है। नो डाटा केबल्स, नो मैनुअल बुक्स। ऑब्वियसली एक लाइट जलाने के लिए क्या मैनुअल बुक में पैसे खर्चे करना। और बॉक्स से लगाते हैं साइड में और आपको नॉर्मली आपको ऐसा मिलता है रिंग लाइट, देख लो। और ये ऐसा ये फ़ोन के ऊपर लग जाता है और यहाँ पे आपको मिलता है चार्जिंग पोर्ट। अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट है। यहाँ पे आपका ये जो इस तरह क्लिप सिस्टम है, यहाँ पे है कुछ रबर जिससे आपको अच्छा खासा ग्रिप मिलेगा। और यहाँ पे भी आपको मिल जाता है रबर का टेक्सचर जिससे आपको ग्रिप मिलेगा। और ये है आपका लाइट, ऑन ऑफ का बटन यहीं कहीं होना चाहिए। तो अच्छा यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऑन ऑफ बटन है, इसकी आपको इसको फ़ोन के ऊपर लगाने सिंपली। तो देख सकते हो ये रिकॉर्डिंग हो रहा है, मैं यहाँ पे देख रहा हूँ। ये आप नॉर्मली इसके ऊपर इस तरह लगा के आप अपना सेल्फी कैमरा जो वो ऑन कर सकते हो। तो मैं आपको अपना कैमरा ऑन करके दिखाता हूँ फ्रंट का। और जैसे ये मैंने ऑन किया तो देख सकते हो कुछ इस तरह है। तो और भाई टिकटॉक पे मुझे भी फॉलो कर लेना, ये है मेरा यूजर नेम और वहाँ मिलते हैं फिर। लाइट को जो मैं थोड़ा सा अगर मैं ऑन कर दूँ तो देख सकते हो पहला स्टेज ये रहेगा, ठीक है। सेकेंड स्टेज आपका रहेगा कुछ ये रहेगा और थर्ड आपका रहेगा एक और है। तो ये हो गया फुल्ली ब्राइट हो जाएगा, इससे ज़्यादा ब्राइट ये नहीं कर पाएगा। तो कुछ इस तरह ये वर्क करता है, देख सकते हो काफ़ी अच्छा रिंग सर्कल आ जाएगा जब। तो देख सकते हो कि ये नॉर्मल है, मतलब कि विदाउट लाइट है। अगर आपको दिख रहा है तो सही है, नॉर्मल लाइट में पिक को क्लिक करता हूँ तो अब देख सकते हो एक मैं एक लाइट के साथ पिक क्लिक करता हूँ, आपको फ़र्क मालूम चल जाएगा। तो देख सकते हो फ़र्क आपको ऑब्वियसली मालूम चल जाएगा जो लाइट के साथ है। ये देख सकते हो ये विदाउट लाइट है, ये लाइट है। आपको आइज़ में, टीथ में आपको काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस मिलेगा लाइट के थ्रू। तो ऑब्वियसली लाइट काफ़ी अच्छा। अब लाइट यहाँ पे भी आपको मालूम चल जाएगा। अगर मैं सेकेंड ऑन किया तो और अच्छा लाइट, और अगर मैं इसको करता हूँ तो फुल, तो देख सकते हो काफ़ी ठीक ठाक रोशनी दे देता है। सुबह का टाइम में भी देख सकते हो कि 2:30 हो रहा है और काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस दे रहा है। स्किन के अंदर भी आप देख सकते हो काफ़ी ग्लो दे रहा है। आप आराम से मालूम चल रहा है आपको ग्लो काफ़ी ज़्यादा दे रहा है ये लाइट। 1 2 और 3 रोशनी उतना खास तो नहीं है, लेकिन बट हाँ काम चलाओ जरूरी है। 150 में आप इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हो। अगर आप लोकल मार्केट से खरीदते हो तो जरूर 150 तो नहीं 100 रुपीज़ में जरूर मिल जाएगा। कोशिश करना लोकल मार्केट से आप खरीद लो। और मैं इसमें आपको बता दूं कि आपको ये खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। देखो मेरे ख्याल से अगर आप एकदम स्टार्टिंग वाले हो तो खरीद लो, बिकॉज आप उतना पैसा क्यों भाई, बजट आपके पास होगा नहीं या फिर होने से भी क्यों फंसाओगे। लेकिन इसमें बुराई क्या है वो बता देता हूँ। तो भाई इसमें बस बुराई ये है कि इसमें आपको कोई भी इंडिकेटर नहीं देता है कि ये कितना % चार्ज हुआ, कितना % चार्ज नहीं हुआ। और भाई इस लाइट को और थोड़ा सा ब्राइट होना चाहिए, ये उतना ब्राइट नहीं है। और ये उतना भी मतलब कि ऐसा नहीं है कि भाई अगर इसको लगा दोगे तो पूरा का पूरा चांद मून आपके बगल में आ जाएगा, वैसा नहीं है। तो ऑब्वियसली इसमें लाइट का इंप्रूवमेंट और चाहिए। अगर थोड़ा सा कॉस्टली अगर ले सकते हो 500-600 तो अमेजोन में देख लेना, वो भी आपको मिल जाएगा। अगर उसके ऊपर वीडियो चाहिए तो मेरे को कमेंट करना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना इस वीडियो को, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो इंस्टाग्राम पे। और बाय द वे टिकटॉक पे मुझे भी फॉलो कर लेना, ये है यूजर नेम।